अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग, हाउ आर यू ऑल? आई होप यू ऑल आर फाइन एंड हैव योर कंप्यूटर टीचर मिस वरिशा. नाउ वी स्टार्ट आवर टुडेस टॉपिक. नाउ प्लीज ओपन द पेज नंबर 24. आज हमारा यूनिट नंबर 4 आउटपुट डिवाइसेस स्टार्ट होगा. इसको स्टार्ट करते हैं. यू हैव लर्न दैट द इनपुट डाटा इज प्रोसेस्ड बाय द सीपीयू. द डाटा प्रोसेस्ड अकॉर्डिंग टू योर इंस्ट्रक्शंस is called meaningful information. Meaningful information is the result of work done by the CPU. It is either shown on the screen or printed on a sheet or paper. The result is known as output. हम जो भी वर्क करते हैं अपने कंप्यूटर पे, जब हम उसको प्रिंट करते हैं, सो जो रिजल्ट उसका आता है उसे हम क्या कहते हैं? आउटपुट. The output can be shown on output devices. A computer has mainly two types of output devices to show the result on the data processed by the CPU. These are computer के दो कौन-कौन से output devices होते हैं? Monitor और printer. Let us study both of these devices in some detail. Monitor और printer दोनों के बारे में पढ़ते हैं. मॉनिटर आप सबको पता होगा कंप्यूटर का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है और ये आउटपुट डिवाइस होता है. मॉनिटर इज एन आउटपुट डिवाइस दैट लुक्स सिमिलर टू अ टीवी. आफ्टर प्रोसेसिंग ऑफ डाटा इन द सीपीयू ऑल टाइप्स ऑफ इंफॉर्मेशन इज ट्रांसमिटेड ऑन टू इट्स स्क्रीन. ऑल सॉर्ट्स ऑफ इंफॉर्मेशन कैन बी सीन ऑन द मॉनिटर. Words, pictures, cartoons, news, weather, reports, etc. तमाम हम जो भी काम करते हैं वो हम स्क्रीन पर देखते हैं. उस स्क्रीन को क्या कहते हैं? मॉनिटर. कोई भी वर्ड होता है, कोई भी पिक्चर हो, कार्टून हो, न्यूज हो, हमें जो भी देखना होता है वो कहाँ पर आता है? मॉनिटर पर आता है. The information that we see on the screen is called soft copy. According to the technology, monitors are of two types. Monitors के भी दो types होते हैं, analog और digital. Analog monitors can display only a few numbers of colors. They lack in image quality display. Therefore, cannot be used for multimedia purposes. Their prices are less than digital monitors. Analog monitors की picture इस type के होते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा low price के भी होते हैं और इसके अलावा digital भी नहीं होते, यानी उनकी quality अच्छी नहीं होती. Digital monitors. On digital monitors, we can see the output in many colors as compared to analog monitors. Digital monitors are bigger in size as well as the are most more faster, but their prices are too much as compared to analog monitors. Digital monitors बहुत अच्छे होते हैं, बड़े होते हैं, लेकिन expensive होते हैं. As far as their functionality is concerned, two types of monitors are also present in digital monitors. Monochrome monitor or color monitor. A monochrome monitor can display information generally in one color only, black or white. जो monochrome monitor होता है उसमें सिर्फ एक ही color होते हैं, black or white. A color monitor displays information in many colors. Most of the monitors available in the market which you get are color monitors. और color monitors में आप तमाम colors देख सकते हैं. Monitor के बारे में हम पढ़ चुके हैं, अब printer के बारे में पढ़ते हैं. A printer is a popular output device that prints information from the computer on paper or other material. Thus, it presents the output in the form which we can carry, scan and read independently of the computer. The printed copy of the output is called the hard copy. Printer आप सबने देखा हुआ होगा. So, printer से हम लोग क्या करते हैं? हम जो भी अपना work monitor पर करते हैं, जो monitor पर हमें दिख रहा होता है, उसे हम printer के through print कर सकते हैं. Different kinds of printers have been developed with the flow of time. On the basis of their printing technique,
प्रिंटर्स आर ग्रुप एज फॉलोस। जिस तरह मॉनिटर के टाइप्स थे वैसे ही प्रिंटर के टाइप्स भी हैं, करेक्टर प्रिंटर्स, लाइन प्रिंटर्स, पेज प्रिंटर्स। करेक्टर प्रिंटर्स प्रिंट वन करेक्टर एट अ टाइम। दे प्रिंट एट अ स्पीड ऑफ अराउंड 30 to 600 करेक्टर्स पर सेकेंड। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर इज एन एग्जाम्पल ऑफ करेक्टर प्रिंटर्स। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर प्रिंट्स वन करेक्टर एट अ टाइम। ईच करेक्टर प्रिंटेड एज अ कलेक्शन ऑफ डॉट्स। The print head of a dot matrix printer has pins on it which strike an inked ribbon between the paper and the print head, thus producing the letter or numbers as a pattern of dots. Both text and graphics can be printed with the printer, but the quality of the printer is not very good. तो प्रिंटर के अभी हमने एक टाइप पढ़ी है, कौन सी टाइप? करेक्टर प्रिंटर। करेक्टर प्रिंटर में हम डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर के बारे में पढ़ रहे थे कि उसमें हम तकरीबन 30 से लेकर 600 तक वर्ड्स को लिख सकते हैं पर सेकंड में। ओके, लाइन प्रिंटर्स आर हाई स्पीड प्रिंटर्स दैट प्रिंट वन लाइन एट अ टाइम। They are used when large quantity of output is required as they produce the output quickly. Examples of the line printers are drum printer and chain printer. The noise level of these printers is high and speed ranges from 200 to 2000 lines per minute. Line printer बहुत ज़्यादा fast होता है, और इसके अलावा जब हमें बहुत जैसे कुछ ज़्यादा हमने प्रिंट करना होता है तो हमें किसकी ज़रूरत पड़ती है? लाइन प्रिंटर की। पेज प्रिंटर्स प्रिंट अ होल पेज एट अ टाइम। एग्जाम्पल ऑफ दिस प्रिंटर्स आर इंकजेट प्रिंटर्स एंड लेजर प्रिंटर्स। अ पेज प्रिंटर रिक्वायर्स मोर मेमोरी देन अ करेक्टर प्रिंटर और अ लाइन प्रिंटर because it has to store each page in memory before printing it. पेज प्रिंटर वो होते हैं जो हम नॉर्मली अपने घरों में भी यूज़ करते हैं, स्कूल्स वगैरह में यूज करते हैं। सो इनके कौन कौन से दो टाइप्स होती हैं? इंकजेट प्रिंटर और लेजर प्रिंटर। इंकजेट प्रिंटर यूजेस वेरी स्मॉल इंक ड्रॉप to print characters on paper. The print quality is better than that of a dot matrix printer because each character is formed by numerous dots of ink, giving the resulting letters a uniform look. These printers require ink cartridges that have to be refilled or replaced when the ink is used up. इंकजेट प्रिंटर में हम जब प्रिंटर की इंक खत्म हो जाती है, हम उसमें इंक फिल करते हैं, उसके कार्टिजेस होते हैं जिसको हम फिर से रिफिल करते हैं, यानी कि उसमें इंक फिल करते हैं, सो दोबारा से चलने लग जाता है। लेजर प्रिंटर स्टैंड फॉर लाइट एम्प्लीफिकेशन बाय स्टिम्युलेटेड इमेजन ऑफ रेडिएशन। अ लेजर प्रिंटर यूजेस अ लेजर बीम to produce a very high quality result, but it is costly. A laser printer prints one page at a time and uses toner ink for printing. Laser printer, inkjet printer की दूसरी page printer की दूसरी type है जो कि थोड़ी सी expensive होती है लेकिन बहुत अच्छी quality की होती है. Please come to page number 27. Let us learn about some other output devices. मॉनिटर और प्रिंटर के अलावा और आउटपुट डिवाइसेस की बात करते हैं। स्पीकर। द साउंड आउटपुट फ्रॉम द कंप्यूटर इज हियर्ड ऑन द स्पीकर। वी स्पीक इनटू द माइक एंड हियर फ्रॉम द स्पीकर। स्पीकर भी आउटपुट डिवाइस होती है, हम अपने कंप्यूटर में जो भी प्ले करते हैं तो वो हमें स्पीकर के थ्रू ही बाहर तक सुनाई देता है। सो स्पीकर आउटपुट डिवाइस है। हेडफोन्स फंक्शन just like the speakers disturb people around you. When it gives the sound output, a headphone however is private and only the person wearing the headphones can hear the sound.
projector. The projector projects an output image onto a large screen just as we would see a movie in a theater. इसके बाद है प्लॉटर. अ प्लॉटर इज एन आउटपुट डिवाइस फॉर प्रिंटिंग हाई क्वालिटी ड्राइंग्स. इट हेल्प अस इन गेटिंग ग्राफिकल और पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन ऑफ इंफॉर्मेशन. प्लॉटर इज यूज्ड वेयर फाइन वर्क इज इन्वॉल्व लाइक ड्राइंग ग्राफ्स दैट रिक्वायर्स अ ग्रेट डील ऑफ एक्यूरेसी. इट इज जनरली यूज्ड बाय आर्किटेक्ट्स एंड इंजीनियर्स. सो स्टूडेंट्स, आज हमने आउटपुट डिवाइसेस के बारे में पढ़ा है. सबसे पहले मॉनिटर और प्रिंटर सबसे मेन आउटपुट डिवाइस होते हैं. मॉनिटर, इसकी भी टाइप्स होती हैं. इसके बाद प्रिंटर के बारे में पढ़ा, उसकी भी डिफरेंट टाइप्स होती हैं. मॉनिटर और प्रिंटर के अलावा और कौन कौन से आउटपुट डिवाइस होते हैं? स्पीकर, हेडफोन, प्रोजेक्टर, ये तमाम भी आउटपुट डिवाइस होते हैं. ओके स्टूडेंट्स, नाउ प्लीज मूव टू पेज नंबर 29. फिल द ब्लैंक्स हैं जो कि हमने बुक में करने हैं वो फिल करते हैं. अ कंप्यूटर हैज मेनली टू टाइप्स ऑफ डैश डिवाइसेस. मेन जो कंप्यूटर के आउटपुट डिवाइस होती है वो सिर्फ दो होती है, मॉनिटर एंड प्रिंटर. यहाँ पर आएगा आउटपुट. ऑल सॉर्ट्स ऑफ इंफॉर्मेशन कैन बी सीन ऑन दी. हम जो भी काम करते हैं वो हम कहाँ पे देखते हैं? स्क्रीन पर, यानी कि मॉनिटर पर. यहाँ हम मॉनिटर लिख देंगे. द प्रिंटेड कॉपी ऑफ द आउटपुट इज कॉल्ड द हार्ड कॉपी. यहाँ हार्ड कॉपी आएगा. अ पेज प्रिंटर रिक्वायर्स मोर मेमोरी देन अ डैश प्रिंटर. करेक्टर प्रिंटर, पेज प्रिंटर जो होता है वो ज्यादा मेमोरी मांगता है किसके मुकाबले में? करेक्टर प्रिंटर के. प्लॉटर इज जनरली यूज बाय डैश एंड डैश. प्लॉटर कौन लोग यूज करते हैं? आर्किटेक्ट्स और इंजीनियर्स. यहाँ आर्किटेक्ट लिख देंगे और यहाँ पर इंजीनियर आ जाएगा. ओके, नाउ प्लीज मूव टू पेज नंबर 30. राइट ट्रू और फॉल्स. अ कलर मॉनिटर डिस्प्लेस इंफॉर्मेशन इन वन कलर. क्या कलर मॉनिटर एक ही कलर में इंफॉर्मेशन देता है? फॉल्स. कलर मॉनिटर में तमाम कलर आ जाते हैं. कैरेक्टर प्रिंटर पेंट वन कैरेक्टर एट अ टाइम. ट्रू, कैरेक्टर प्रिंटर में हम सिर्फ एक ही कैरेक्टर को एक दफा प्रिंट कर सकते हैं. एंड इंकजेट प्रिंटर यूजेस स्मॉल ड्रॉप्स ऑफ इंक फॉर प्रिंटिंग द आउटपुट. क्या इंकजेट प्रिंटर को इंक की जरूरत होती है? ट्रू. प्लॉटर्स आर आउटपुट डिवाइसेस फॉर प्रिंटिंग हाई क्वालिटी ड्राइंग्स. प्लॉटर ड्राइंग्स की ड्राइंग्स को प्रिंट करने के लिए यूज होता है? ट्रू, क्योंकि उसको आर्किटेक्ट और इंजीनियर्स यूज करते हैं. अ प्लॉटर इज यूज टू प्ले गेम्स ऑन द कंप्यूटर. क्या प्लॉटर्स में हम लोग गेम्स खेलते हैं? फॉल्स. यहाँ फॉल्स लिख देंगे. इसके बाद देखिए, राइट शॉर्ट नोट्स ऑन द फॉलोइंग्स. आपने प्रोजेक्टर और प्लॉटर दोनों पे शॉर्ट नोट लिखना है छोटा सा. ये आप लोग खुद करेंगे. दिस इज योर होमवर्क. ओके स्टूडेंट्स, दोनों के टॉपिक्स पे आप शॉर्ट नोट लिखेंगे. बहुत आसानी, बुक से हेल्प लीजिए या किसी से भी आप अपने घर में हेल्प ले सकते हैं. लेकिन बहुत छोटा सा, बहुत आसान से अल्फाजों में आपने शॉर्ट नोट लिखना है. कौन से टॉपिक पे? प्रोजेक्टर पे और प्लॉटर पे. ओके स्टूडेंट्स, आई होप स्टूडेंट्स ये टॉपिक आपको समझ आ गया होगा. इंशाल्लाह अगली वीडियो में फिर मिलेंगे किसी और नए टॉपिक के साथ. जब तक के लिए अल्लाह हाफिज, टेक केयर.